मेरा हिस्सा भी आ गया। ये देखो मिट्टू, किसी से मांगने की जरूरत नहीं है, एसी पे बैठा हुआ था, वहां से अपने आप आया कि नाश्ता का टाइम हो गया है। मिट्टू किसी से पूछे हो? किसी से पूछ के आए हो? अब चाय भी पियोगे, मुंह जल जाएगा। नहीं मिट्टू, चाय नहीं पीना, चाय हटा पे, उस मुंह जला लेगा वो।